अरे दीदी तुम भी नहाओ ना। नहीं नहीं तू ही नहा ले, मुझे नहीं नहाना। ए दीदी चलो। मुझे नहाना, हट यहाँ से। ये तो मर गया। Hello, Rupal. अरे चिंचोंग भैया। Yeah, Rupal. I'm come from China. I want learn Hindi. या आई एम सिखाएंगी यू हिंदी। आपसे कोई कुछ भी पूछे तो आपको सिर्फ 3 ही बातों का ध्यान रखना है। मैंने किया, मनोरंजन के लिए किया। चलो रे चलो बाबा, बड़ा मजा आएगा। Okay, Rupal. भाई इस स्विमिंग पूल में मर्डर हुआ है, किसने किया? मैंने किया। क्यों किया? मनोरंजन के लिए किया। चल बेटा अब जेल चल। चलो रे चलो बाबा, बड़ा मजा आएगा। काम रूपल। चल ले जाओ इंस्पेक्टर साहब इसको, मर्डरर। बच गई।